ये जो आप बर्ड देख रहे हैं इसका नाम है काकापुआ बर्ड। ये एक दुनिया का सबसे बड़ा तोता है और आप इसे 3 इन 1 भी कह सकते हैं, क्योंकि इसका जो फेस है कुछ उल्लू की तरह दिखता है और इसका जो चलने का तरीका है वो किसी बतख की तरह है। और जब ये एक जगह शांत खड़ा रहता है ना तो कुछ पेंगुइन की तरह दिखता है। इसका जो वजन है वो 6 केजी तक जाता है। इसी के लिए ये दुनिया का सबसे बड़ा तोता है। और एक सर्वे के माने तो पूरी दुनिया में सिर्फ 100 ही काकापुआ बर्ड बचे हुए हैं। इसी के लिए ये बहुत ज़्यादा रेयर स्पीसीज है। आने वाले टाइम में ये तोता रहता है कि नहीं, ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।